हेलो गाइस, आज हम लेके आ चुके हैं एक बहुत ही धमाकेदार गेमिंग कीबोर्ड। हमारे चैनल का ये सबसे पहला वीडियो है जो कि गेमिंग एसेसरीज़ के ऊपर है। हमारी इस नई कोशिश के लिए एक लाइक तो कर देना दोस्तों, और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि हमें और भी ऐसे वीडियोस लाने चाहिए कि नहीं। चलिए गाइस, सबसे पहले हम इसके बॉक्स को देखते हैं। हमें बहुत ही खूबसूरत बॉक्स देखने मिल रहा है। यह बॉक्स ब्लू एंड वाइट कलर का है। यहाँ पे आप देख सकते हो HP का लोगो है। यहाँ पे गेमिंग कीबोर्ड लिखा हुआ है। इसका मॉडल नंबर K500F लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको LED लाइटिंग के बारे में बताया गया है। हाइट एडजस्टमेंट है ये कीबोर्ड में। अब बात की जाए दोस्तों इसके बैक साइड के बारे में, तो बैक साइड हम देखते हैं इसमें हमें क्या मिल रहा है। यहाँ पे बैक साइड, यहाँ पे स्पेसिफिकेशन देखने मिल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे कीबोर्ड के बारे में, इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया गया है। इसके बारे में खासियत यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले स्टाइलिश डिजाइन विद इंटीग्रेटेड मेटल पैनल, रस्ट एंड स्क्रैच रेजिस्टेंट, यानी कि ये बहुत ही स्टाइलिश कीबोर्ड है। और जो इसका पैनल है वो मेटल का है और ये एंटी रस्ट है, यानी कि इसमें आपको जंग देखने नहीं मिलेगा। इसका जो कीज़ है वो काफ़ी रिस्पॉन्सिव कीज़ है और इसकी जो लाइट है वो बहुत स्पेशल है। अब चलिए गाइस, बिना कोई वक्त गवाए इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं। गाइस, यहाँ पे जो इसकी एक्चुअल प्राइसिंग जो बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है वो 1799 लिखा हुआ है, बट जो हमें जिस प्राइस में मिला है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। और यहाँ पे आपको कीबोर्ड में और भी देख सकते हो कि कुछ डॉक्यूमेंटेशन है जिसका कुछ काम नहीं है। तब तक के लिए इस बॉक्स को हम गुड बाय बोल देते हैं। ये प्लास्टिक से रैप हुआ है हमारा कीबोर्ड, इसका भी कुछ फ़ायदा नहीं है, इसे हम फेंक देते हैं। तो काफ़ी कूल दिख रहा है हमारा कीबोर्ड। इसको टच करने से काफ़ी स्मूथ फीलिंग आ रहा है, काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा है। इसका जो केबल है वो 1.6 मीटर लंबा है, तो लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी है केबल की। ये PVC केबल है, आप देख सकते हो, ये PVC केबल है। इसका वेट अप्रॉक्स मेरे ख्याल से ये 700 ग्राम का होगा। काफ़ी लाइट वेट है गाइस, क्योंकि जो एक्चुअल जो एवरेज कीबोर्ड के जो वेट होते वो 900 ग्राम से 1 किलो तक जाते, बट इसका वेट मैक्स टू मैक्स 700 ग्राम। इससे ऊपर तो आप मेरे से शर्त लगा लीजिए, मुझे नहीं लगता इससे ऊपर होगा। अब दोस्तों बात की जाए इस कीबोर्ड के आउटलुक के बारे में, तो साइड में HP का लोगो आप देख सकते हो। यहाँ पे इंडिकेटर्स दिखाई दे रहा है। इसके जो बटन्स क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसमें आपको मैकेनिकल स्विचेस इसमें आपको मिलेगा, और इसके रिस्पॉन्स में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, क्योंकि कंपनी का दावा है कि ये एक साथ 26 कीज़ काम करेंगी। हाँ गाइस, एक साथ 26 कीज़ आप इसमें प्रेस करोगे तो एक साथ आपको फंक्शन करते हुए दिखाई देंगे। कीबोर्ड की ब्राइटनेस आपको एडजस्ट करने के लिए फंक्शन की प्लस पेज अप पेज डाउन की करोगे तो इसकी आपकी जो लाइट है वो एडजस्टमेंट हो जाएगी। यहाँ पे जो 3 इंडिकेटर्स है, यहाँ पे आप नंबर दबाओगे तो यहाँ पे इसका एक्टिवेट डीएक्टिवेट कर सकते हो। फिर इसको जो कैपिटल से अगर आप कैप्स लॉक दबा रहे हो, यहाँ पे सेकंड लाइट इंडिकेटर हो जाएगा। गाइस, ये गेमिंग के लिए बेस्ट कीबोर्ड है, जो गेमर से इसका पूरा मज़ा ले सकते हैं। ये गेमिंग बजट कीबोर्ड है। अब गाइस, बजट की बात आ ही गई है तो इसकी प्राइसिंग की बात कर लेते। ये हमें 1000 रुपीज़ में मिला है। इसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको ये गाइस ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इस वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।